नाम डॉक्टर जीतू मिश्रा है और आप एक्टिव प्लस पे हैं। आज हमारे साथ बहुत ही इम्पॉर्टेंट पेशेंट है जिनका नाम फिरोज़ खान है। इनके साथ वीडियो बनाना मैंने ऐसा सोचा कि इन्होंने मेरे साथ आज वो काम कराया जो मैंने आज तक कभी नहीं किया। तो बट ये इतने अमेजिंग, इतने फ़नी, इतने फुल ऑफ लाइफ जेस्चर वाले आदमी हैं कि आई थॉट कि मुझे आज का दिन मिस नहीं करना चाहिए। सेकंड डे में अगर मैं ये वीडियो बनाता, जो कि हैं फिरोज जी हाय फ्रेंड्स कह रहे थे, तो जो फर्स्ट एक्सपीरियंस होता है वही सबसे इम्पोर्टेंट होता है। राइट। उसका कोई तोड़ नहीं है। सेकंड एक्सपीरियंस में थोड़ा सा यूज टू हो जाते हैं, यू एंटिसिपेट, आपको पता होता है क्या होने वाला है। सो हम आपको बेस्ट एक्सपीरियंस देना चाहते हैं, बताना चाहते हैं कि फिरोज़ सर क्या अमेजिंग आदमी है। फिरोज़ जी आप क्या करते हैं? मैं बिजनेस मैनेजमेंट देखता हूँ कंपनी का पूरा, आप कह सकते हैं नॉर्थ इंडिया। तो आई हैव टू ट्रैवल अ लॉट इन दैट। तो इनकी जो फर्स्ट कंप्लेंट थी, जब मैंने इनसे सुना, और बाकी काफ़ी सारी पिक्चर्स मेरे माइंड में क्लियर थी। फर्स्ट जो उनकी जो प्रॉब्लम थी, जो उन्होंने बताया कि ये 60-70 किलोमीटर्स ड्राइव करते हैं। तो मैंने इनसे पूछा नहीं कि कहाँ रहते हैं, बट मैं समझ गया था ये या तो दिल्ली गुड़गांव करते हैं या किसी और दिल्ली के कॉर्नर से गुड़गांव जाते होंगे या नोएडा जाते होंगे। सो ये बड़ी कॉमन सी चीज़ है जो बहुत सारे लोग जो ट्रैवल करते हैं, और स्पेशली आज के ज़माने में अगर ये इनके दोनों हाथ स्टीयरिंग पे रहें तो प्रॉब्लम कम होगी। बट वो स्टीयरिंग के साथ साथ फ़ोन पे भी रहता है, और हम कुछ ना कुछ काम करते हैं। मल्टीटास्किंग होने की वजह से हम सब इन सब चीज़ों से परेशान हैं। एक और दूसरी चीज़ जो मैं दिखाना चाहूँगा एक्सरे में, ये इनका एक्सरे आप देख सकते हैं पेल्विस की तरफ की जो स्पाइन है वो राइट लेफ्ट की तरफ जा रही है, राइट स्ट्रेट होने के बजाय ये टिल्टेड है, और नीचे ये टेल बोन भी अलग डायरेक्शन में जा रही है। तो हो सकता है कि इनकी प्रॉब्लम सिर्फ इसी स्क्वायर में, यानी कि लोअर बैक से टेल बोन तक ही कॉन्सेंट्रेटेड हो, कि बैठते समय ये सीट पे या तो इस ट्यूबरोसिटी पे या इस ट्यूबरोसिटी पे वेट डालते हैं और स्पाइन उस तरह से टिल्ट हो गई है। या ये भी हो सकता है कि इनकी ये जो रिपोर्ट है 19 की है, 12th मंथ की, कि जब इन्होंने ये कराया हो तब उनकी ऐसी कंडीशन हो। बट तब भी आप देख सकते हैं इसमें सबलक्सेशन, यानी कि वर्टिब्रास अपनी जगह से इतने ज़्यादा मूव्ड हैं, जो कि करीब मोर देन हाफ इंच है, और दो वर्टिब्रास एक साथ मूव्ड हैं, L5 और L4 दोनों। तो ये इसकी प्रॉब्लम की वजह से है। साथ में उनको कल उन्होंने 3 घंटे का रेस्ट किया है, जो कि हम सब करते हैं। उस 3 घंटे के रेस्ट की वजह से ये चीज़ इनको लेके आई है। और आप कैसे हैं फिरोज जी? आफ्टर सीइंग योर वीडियो ऑन यूट्यूब, ऐसा क्या था वीडियो में? मुझे लगा कि शायद इस वीडियो में कुछ ऐसा है जो मेरी प्रॉब्लम्स को शायद दूर कर सकता है। ओके। और दवाई क्यों नहीं? दवाई से मैं लेके देख चुका हूँ। पेन किलर से परमानेंट नहीं हुआ है, क्योंकि आई नीड अ परमानेंट सॉल्यूशन फॉर अ लॉन्ग टर्म। और पेन किलर तो खाते रहेंगे तो असर होगा, अदरवाइज छोड़ के फिर वही हाल हो जाएगा। देखिए, वी आवर पेशेंट्स आर आल्सो वेरी स्मार्ट, दे अंडरस्टैंड कि क्या उनको ठीक कर सकता है क्या नहीं। अब फिरोज जी जिस चीज़ के लिए वेट कर रहे हैं हम वो करेंगे, वो है एडजस्टमेंट, और फिर फिरोज जी से पूछेंगे उनको कैसा फील हो रहा है। व्यूअर्स जो भी देख रहे हैं कि आज का ट्रीटमेंट आज ही असर नहीं करेगा, मैक्सिमम रिजल्ट इसके अगले जब मॉर्निंग में आप सुबह उठेंगे तब आएगा। स्टमक यस, परफेक्ट, इजी, वेरी नाइस, इजी, छोड़िए, टर्न करेंगे बिल्कुल। तो मैंने इनकी पीछे से पुश करके वो डॉर्सल वर्टिब्रास खोलने की कोशिश की, जिसमें थोड़ा बहुत खुला। साइड टर्न लेंगे, रिलैक्स, नीचे वाला पैर सीधा, रिलैक्स, इजी, नाइस, उस तरह, रिलैक्स, ये वाला पैर सीधा, रिलैक्स, इजी, स्ट्रेट, relax,
रिलैक्स। अब बैठेंगे और बताएंगे और फिर मैं अपना एक्सपीरियंस बताऊंगा कि मैंने कितना अचीव किया, कितना अचीव नहीं किया। बेहतर है, बट ट्रू रिजल्ट तो कल सुबह पता चलेगा। एज यू राइटली सेड, कल और मॉर्निंग। मैंने इनको जनरली हम 5 या 7 दिन या 10 दिन या 15 दिन बोलते हैं किसी को। इनको देख के हमने 3 दिन बोला, क्योंकि एक्यूट स्टेज में आए हैं, सबसे जल्दी आए हैं। कल इनको दिक्कत हुई है और आज ये आ गए। तो ये दिक्कत मैक्सिमम 2 या 3 सेशंस में ठीक हो जाती है, तो दिक्कत की बात नहीं है। और मैंने जो फील किया, जो मैं आपको बताना चाहूँगा कि नेक भी फ्री है, लोअर बैक भी फ्री है, और जो थोड़ी सी टेंशन है वो आपके मिडिल बैक पे है अभी। मिडिल बैक पे और लोअर बैक पे है। हाँ, तो मिडिल बैक से होते हुए नीचे की तरफ जा रही होगी। ठीक है। बट जो मुझे एडजस्टमेंट करते समय उसमें मुझे बहुत ज़्यादा टाइटनेस फील नहीं हुई। पेल्विस आराम से रोटेट किया, ये चीज़। और दूसरी चीज़, मैंने इनके फुट असेसमेंट किया था, जो कि मॉडरेटली ओवर प्रोनेशन में है। एक तरफ ये ज़्यादा वेट डालते हैं, दूसरी तरफ कम डालते हैं। वो तो आजकल हमें ज़्यादातर पेशेंट्स में मिल रहा है। हम कोशिश करेंगे कि जल्दी से जल्दी इनके बैक को ठीक करें और उसके बाद में इनको फिर इंसोल के बारे में आगे स्टार्ट करें। थैंक यू। थैंक यू। दोस्तों, अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से शेयर करें। फिरोज़ खान जैसे लोगों तक मैक्सिमम से मैक्सिमम पहुँचाएँ। थैंक यू।